कोई प्लेयर क्रिकेट के लिए इतना पागल कैसे हो सकता है कि अपनी जान ही दांव पर लगा दे। मैं बात कर रहा हूँ विराट कोहली की। साल 2016 में विराट कोहली एक IPL मैच में कैच पकड़ने के लिए डाइव मारते हैं तो उनका हाथ फट जाता है। तो डॉक्टर ने 7 टांके उनके हाथ में लगाए और रेस्ट करने को बोला, लेकिन किंग कोहली मानने वाले कहाँ थे। कुछ दिन बाद चिन्नास्वामी स्टेडियम में RCB वर्सेस पंजाब किंग्स का डू और डाई मैच था। बारिश की वजह से मैच 15 ओवर का होना था। विराट कोहली क्रीज पर आते हैं और बॉलरों की बैंड बजाना शुरू कर देते हैं। हाथ में 7 टांके होने के बावजूद विराट ने उस मैच में 12 चौकों और 8 छक्कों के साथ अपनी सेंचुरी पूरी की और टीम को मैच जितवाकर प्लेऑफ में ले गए। और आप यकीन नहीं मानोगे, 2016 के पूरे IPL सीजन में विराट कोहली ने टोटल 973 रन स्कोर किए, जिसमें 4 सेंचुरी